दारुल हुकूमत जकार्ता के मशरकी जजीरे सुलावेसी में जलजले से बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। जलजले के बाद लैंड स्लाइडिंग से 300 से ज्यादा घर मलबे का ढेर बन गए। मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी गईं। 10,000 से ज्यादा अफराद आरजी कैंपों में मुंतकिल कर दिए गए। हुकाम के मुताबिक बहुत से अफराद मलबे तले दबे हुए हैं। जलजले का मरकज मदीना शहर से 6 किलोमीटर शुमाल मशरिक में था। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक जलजले की शिद्दत 6.2 रिकॉर्ड की गई। हुकाम ने हलाकतों में इजाफे के खदशे का इजहार किया है। माजी में भी ये इलाका जलजलों और सुनामी की जद में रहा।